हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं लावा फ़ोन में कॉल पर बात करते समय सामने वाले की आवाज़ नहीं आ रही है तो कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब देखिए जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे तो इसी सेटिंग्स में आना है और अब नीचे आकर फ़ोन ऐप को ढूंढना है जिस ऐप से फ़ोन लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऐप आ चुका है, इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। तो ऐसा करने से कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। और अब आ जाना है बैक होम स्क्रीन पर और अब फ़ोन का जो पावर बटन है, जिस बटन से मोबाइल लॉक होती है, इस बटन को कुछ समय तक दबा कर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, तो रीस्टार्ट पर क्लिक करके फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है। इससे फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा और ऐसा करने से फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। फ़ोन के सिस्टम सेटिंग में जो भी प्रॉब्लम रहेगी सब ठीक हो जाएगी और इतना कर लेने के बाद फ़ोन पर बात कर सकते हैं। आवाज़ जाएगी भी और आवाज़ आएगी भी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।